आज हम पशु पक्षियों की भाषा के बारे में पढ़ेंगे। पहले हम देखेंगे हाथी चिखाड़ता है। चिखाड़ता है। कौवा काव काव करता है। कौवा काव काव करता है। कोयल कुहू कुहू करती है। कोयल कुहू कुहू करती है। कुत्ता भौंकता है। कुत्ता भौंकता है। सांप फुफकारता है। सांप फुफकारता है। मक्खी भिन भिनाती है। मक्खी भिन भिनाती है। कबूतर गुटरगू करता है। कबूतर गुटरगू करता है। घोड़ा हिनहिनाता है। घोड़ा हिनहिनाता है। बिल्ली म्याऊ म्याऊ करती है। बिल्ली म्याऊ म्याऊ करती है। गधा रेंगता है। गधा रेंगता है। बकरी मिमियाती है। बकरी मिमियाती है। गाय रंभाती है। गाय रंभाती है। मुर्गा कुकड़ू करता है। मुर्गा कुकड़ू करता है। शेर दहाड़ता है। शेर दहाड़ता है।